morning everyone. This is Purva Kare from grade 11. So, first of all, wishing you all a very happy Diwali in advance from my side. So, for speech, I would like to call Anjali Paliwal. Please come on the stage. Good morning everyone. I am Anjali Paliwal from class 8. I am here to give a speech on Diwali. Diwali is considered as the festival of lights due to which the people in India illuminate around themselves with lights and candles. It is considered to be the festival of Hindu, but people of all religions celebrate it with equal amount of happiness. People during this time clean their house, buy new clothes for all the family members and buy crackers to light them up and celebrate this festival. People illuminate their whole house with small lights, candles, so darkness is nowhere to be found. People also decorate their home entrance with colored powders known as Rangoli. The guests visit each other's house with presents and sweets to greet each other and celebrate this happy occasion. In Bengal, a day before celebrating Diwali, they light up 14 candles or diyas to pay their tribute to their ancestors. It is known as Bhut Chaturdashi. In some ancient stories, it is said that Lord Ram returned home in Ayodhya in the day of Diwali. People lit up candles or diyas to celebrate his return. On this day, Goddess Lakshmi and Lord Ganesh are worshipped for wealth and prosperity. According to Hindu calendar, it is said that the day of Diwali is the beginning of another year. Thank you. Have a nice day. So starting with the program,
I'd like to welcome the students of nursery, KG and prep for their group dance. Please put your hands up. आज की ये रात करे दूर अंधेरा, दीप जले ऐसे लगे जैसे सवेरा। प्यार की शादी हुई कभी बराते हो, कोई मेरे बाते हो, मुझे बुलाते हो, सबको यही देने संदेशा। दीपावली गली गली मन को खुशी छाए रे, रोशनी की चादर ओढ़े दीपावली आए रे। सवारी और सुख
Thank you.
and houses. Then we added treats, sweets and crackers to the celebration, and our excitement doubled with the fulchuris, pataka bombs and sutri bombs. A very good morning to our respected teachers and all my dear friends. Today I am here to deliver a speech on Diwali. People have a fascination of lighting crackers in India. They intend to buy all type of crackers. These crackers are harmful for both human being and animal. These crackers are made up of all the volatile things and which are harmful for skin. Then most importantly, these crackers releases harmful gases which pollute the air and causes problem for the animal and produces loud sound. These loud sound cause problem for the animal like dogs, as these dogs have very sensitive ear. They can hear more than human can. These loud sound is harmful for everyone. The birds also become a victim of loud sound because of crackers. On Diwali, the whole country celebrates Diwali by burning crackers and releases most of pollution, causes pollution, and these pollution make very harmful the people to breathe in their toxic air, and the people with the lungs problem suffer the most. The crackers buy, but not too much that causes pollution. The people celebrate the Diwali by lighting more diyas and candles as the intention to spread brightness. By taking this step, we can spread brightness and happiness all over the India. Diwali par patake phode par kisi bade ke nirdeshan mein, Diwali par patake phodne se ya jalane waqt hame savdhan bhi rakhni chahiye. Tyohar khushi khushi manaye, mithai khaye, naye vastra pehne, घर सजाएं और एक दूसरे को बधाई दें, परंतु हमें दिवाली पर नायलोन, जॉर्जेट, सिंथेटिक जैसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए। कुछ ऐसे भी काम हैं जो हमें नहीं करने चाहिए, जैसे जुआ नहीं खेलना चाहिए, जानवरों के सामने पटाखे नहीं चलाने चाहिए, इससे वातावरण दूषित होता है। थैंक यू। शांति निकेतन के सभी स्टाफ मेंबर, प्यारे बच्चों, मुझे बड़ी खुशी हुई जब यहाँ पर ये प्रोग्राम देखा और मैंने आप लोगों का जो उत्साह देखा दीपावली के इस अवसर पर। आपने जो यहाँ पर प्रस्तुतियाँ दी, बहुत सुंदर प्रस्तुतियाँ दी। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ भैया, ये दीपावली क्यों मनाते हैं हम? कोई है उत्तर देने वाला कि दीपावली किस खुशी में मनाते हैं? दीपावली क्यों मनाते हैं हम? ये जो आप देख रहे हैं, झांकी देख रहे हैं ना, राम लक्ष्मण सीता 14 साल तक वनवास करके अयोध्या वापस लौटे और रावण पर विजय करके आए, तो उस खुशी में दीपावली मनाई जाती है कि नहीं जाती है? किस खुशी में मनाई जाती है? उसी खुशी में मनाई जाती है दीपावली। वहां पर अयोध्या का हुआ, वहां पर पूरी गांव से गांव में वहां पर दीपावली दिए जलाए गए, मिठाइयां बांटी गई हर्षोल्लास के साथ में, वहां उसी परंपरा को हम सब निभाते हुए दीपावली मनाते हैं। और जैनों में भी 24 तीर्थंकर प्रभु महावीर का इसी काती की पूर्ण अमावस्या को रात्रि 12 बजे देवलोक गमन हुए थे और एक दिव्य प्रकाश हुआ था, तो उसी खुशी में हम भी दीपावली भी मनाते हैं। बहुत सुंदर प्रस्तुतियां दी गई। आज के इस अवसर पर मैं आपको कहना चाहता हूं भाइयों, इस खुशी को आपको खूब मनाना चाहिए, मिठाइयां खाकर, अच्छे वस्त्र, जैसे इस छोटी सी नन्ही बिटिया ने कहा, खुशी से मिठाई, एक दूसरे से गले मिलकर, एक दूसरे से पहचान। और विशेषकर आपसे अनुरोध है दीपावली पर, क्योंकि थोड़े भटाके, मैं ये नहीं कहता हूं कि पूर्णतः आप बंद कर लो, लेकिन जहां तक हो सके दीपावली, क्योंकि आजकल एक तो भटाके की क्वालिटी सही नहीं आती है, उससे कई बार अग्नि हाथ भी जल जाते हैं, पैर भी जल जाते हैं,
बहुत नुकसान होता है और विशेषकर प्रदूषण बहुत होता है। जो जानवर होते हैं, जो कई कबूतर उधर, उनको भी बहुत तकलीफ होती है। तो आज इस अवसर पर एक थोड़ा सी संकल्प ले आप कि हम इस दीपावली को फटाके ज्यादा नहीं छोड़ेंगे और आपके पास में जो पैसे की बचत हो तो आप उन बच्चों के लिए जो इस अवसर पर मिठाई नहीं खा सकते हैं, अच्छे कपड़े नहीं पहन सकते हैं, उनके लिए कुछ आपसे जितना हो सके आप उनको कुछ न कुछ अवश्य अपने तरफ से इस दीपावली की शुभकामनाएं ये ही करें। आप ज्यादा पैसे पटाखों में अगर बेकार बहा दोगे तो उससे फायदा क्या होगा? समझ में आई नहीं मेरी बात? क्यों नहीं आई? करो तो करो या कोई आया ना तो करो। तो कौन कौन ऐसे हैं कि जो ये संकल्प ले सकता है कि इस दीपावली पर हम पटाखे नहीं छोड़ेंगे? है कोई ऐसे? और आपके पास जो पैसे बचे उनसे मिठाइयां लाकर आप उन भाइयों को, उन छोटे छोटे बच्चों को दें, गरीबों को दें, तो आपका मन भी प्रसन्न होगा और उनका मन भी, उनके लिए भी दीपावली अच्छी जाएगी कि नहीं जाएगी? ठीक है, तो बहुत बहुत बधाई आपको और हमारी इस पूरे शांति निकेतन परिवार की ओर से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। और बहुत बढ़िया लगा मेरे को हमारे जो ये भारतवर्ष के जो इतने भी ओकेजन्स हैं, त्योहार हैं, हमें इसी उत्साह के साथ मनाने चाहिए। हम हर प्रोग्राम जो है, चाहे होली का हो और भी रक्षाबंधन का हो, ये स्वतंत्रता दिवस हम मनाते ही हैं, तो हर प्रोग्राम, क्योंकि इनके पीछे बहुत बड़ी लॉजिक है और एक पूरा का पूरा हमारा कल्चर है। तो इस बात की मुझे बड़ी खुशी है कि आज मैं शायद ये पहला प्रोग्राम मैंने दीपावली का यहाँ पर शांति निकेतन में देखा है। तो मैं चाहूंगा हर प्रोग्राम आप इसी हर्षोल्लास के साथ मनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे भी इस अवसर पर याद किया। हालांकि मैं क्या कि एकदम अकस्मात, लेकिन मेरे इस स्कूल के प्रति बहुत शुरू से ही लगाव रहा है। जब से ये स्कूल शुरू हुई है तभी से मेरे इस स्कूल के प्रति लगाव है और जब भी इसके लिए कोई भी कहता है तो मैं सदैव आने को तत्पर रहता हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओम आर। थैंक यू सर। आज हमारे विद्यालय में दीपावली सेलिब्रेशन के कार्यक्रम में पूरे तन मन से आपने समय दिया, मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थिति दी। मैं और पूरा परिवार, विद्यालय परिवार आपका आभारी हूँ। सभी स्टाफ साथियों और सभी विद्यार्थियों को दीपावली की शुभकामनाएं और प्रिंसिपल मैम की तरफ से दीपावली का मैसेज। Dear good students, wish you a very happy Diwali. May God bless you the dear ones to all your dear ones, especially principal ma'am. The best wishes. Thank you, sir. और विशेषतः आज के इस कार्यक्रम में सविता मैडम, मीनाक्षी मैडम, अंजू मैडम, अर्चना मैडम, सोनाली मैम, इन सभी ने मिलकर के कार्यक्रम की सुंदरता को, कार्यक्रम की सार्थकता को बढ़ाया है। इस हेतु बहुत बहुत धन्यवाद।